बताएं जतिन जी, क्या हाल चाल है? बढ़िया सर। तो क्या कुछ था, ये गाड़ी कौन सी है, क्या दिक्कत आ रही थी इस ये गाड़ी गाड़ी में? है 1.2 TSI इंजन। अच्छा जी, हाँ जी। 1.2 हाँ जी। GTTSI है। हाँ जी। तो क्या दिक्कत आ रही थी इसमें? इसमें मिसिंग की दिक्कत थी इसके अंदर। अच्छा, मिस फायर कर रही थी, इंजन झटके? पाइप से निकला था, गाड़ी भाग नहीं रही थी। अच्छा, झटके मार रही थी। झटके मार रही थी। अच्छा अच्छा जी, और क्या था, सर्विस भी थी? सर्विस नहीं थी इसकी, खाली इसी काम के लिए आई थी। इसी काम के लिए आई थी। तो फिर आपने क्या फाइंड आउट किया इसका? अभी तो गाड़ी परफेक्ट चल रही है, सही भाग रही है, बिल्कुल, बस कोई झटका नहीं है। कोई ये झटका देखो, नहीं है गाड़ी के अंदर। सही भाग रही है। और एकदम लाइट तो बढ़िया आई है। हुई है भाई, इंजन चेक लाइट आई हुई है ये गाड़ी चल में। जाएगी, स्कैन करेंगे इसको हम। अच्छा, स्कैन करोगे इसको, लेकिन जो प्रॉब्लम थी वो क्या मिली इसके अंदर? इसमें हमको दिक्कत मिली है इग्निशन कॉइल की, 4 नंबर की। और अच्छा, 4 faulty थी। नंबर इग्निशन कॉइल फॉल्टी थी, हाँ जी। वो आपने चेंज कर दी। कर दी चेंज। तो कैसे पता चला वो डायरेक्ट एकदम से आपको कि भाई इग्निशन कॉइल खराब है इसकी? प्रोसेस होता है इसका। अच्छा, प्रोसेस क्या? आगे प्लग चेक करो। अच्छा जी, उसको स्पार्क खोल के प्लग चेक। देखो कौन से मिसिंग कर रहा है, 1 का, 2 का, 3 का, 4 का। अच्छा जी। अगर वो स्पार्क प्लग के आगे के नोज आती है जो जहाँ करंट पैदा होता है, वो ब्लैक हो चुका है तो वो कोई दिक्कत है इसके अंदर। अच्छा, जो स्पार्क प्लग का सेंट्रल इलेक्ट्रोड था हाँ। वो ब्लैक हो चुका था, 4 नंबर का। हाँ। तो उससे उसका आपको मतलब है कि उसमें उस वाली सिलिंडर में करंट का फ्लो नहीं हो पाएगा। अच्छा जी। फ्लो स्पार्क प्लग से होगा, इंजन कॉइल से होगा, अच्छा अच्छा, इन दो चीज से होगा। तो उसमें इसका मतलब वर्निंग प्रोसेस ठीक नहीं था। नहीं था। यानी कि जो फ्यूल था, जो पेट्रोल था, वो जा रहा था पर जल नहीं रहा था। वो कच्चे धुएं के रूप में निकल रहा था, हाँ। प्रॉपरली बर्न नहीं हो पा नहीं हो रहा रहा था। था। अब देखो गाड़ी। अब तो बिल्कुल परफेक्ट पिकअप है इसका, भाग रही है गाड़ी सही, बिना किसी झटके के। देखो गाड़ी। हाँ, अब तो ओके ओए। ये तो आपने Power। जो है इसका स्पार्क प्लग से आइडिया लगाया, स्पार्क प्लग फिर चेंज किया आपने? नहीं चेंज किया, साफ कर दिया उसको। साफ कर दिया। तो वो ब्लैक किस लिए था, सेंट्रल इलेक्ट्रोड इग्निशन कॉइल की वजह से? क्योंकि इग्निशन कॉइल उसको प्रॉपरली करंट करंट सप्लाई नहीं नहीं थी, हाँ। सप्लाई नहीं कर रही थी। हाँ। और जो है उसकी वजह से जो है स्पार्क प्लग भी ब्लैक किस हो ब्लैक हो गया। गया था। तो फिर आपने 4 नंबर की इग्निशन कॉइल चेंज की चेंज कर दी। और फॉल्ट रिमूव कर दिया, और अभी गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट भाग रही है। ये गाड़ी कौन सी है? ये गाड़ी है पोलो पेट्रोल। पोलो पेट्रोल 1.0। 1.2 GTTSI इंजन। अच्छा, 1.2 GTTSI। हाँ जी। अच्छा, ये तो लिमिटेड गाड़ी है। इन पे गाड़ी है ये। ये लो जी, बहुत बढ़िया, गजब पिकअप है भाई इसका।